अगर आप गर्मा गर्म मेथी आलू के पराठा बनाना चाहते हैं तो एक बाउल में 1 कटोरी आटा, आधा कटोरी बेसन, मैश किए हुए 2 उबले आलू, ताजी बारीक कटी मेथी, हरी मिर्च, अदरक और हरा धनिया डालें। साथ में मसाले हल्दी, लाल मिर्च, सौंफ, जीरा और नमक। फिर 2 चम्मच तेल डालकर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मुलायम डो गूंथ लें। थोड़ी देर बाद डो के पेड़े बनाएं और पेड़ों से पराठे बेलकर मीडियम आंच पर घी या तेल लगाकर कुरकुरा होने तक सेकें और स्वादिष्ट पराठों का आम की मीठी चटनी या हरी चटनी के साथ आनंद लें।